रिएक्शन। आई होपफुली गाइस आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। पापा गोलगप्पे लेके आए हैं, हम अब खाएंगे गोलगप्पे। पापा गए थे हमारे लिए गोलगप्पे लेने, बिकॉज मैंने पापा को बोला कि पापा मेरा गोलगप्पे खाने का बहुत मन कर रहा है, तो प्लीज़ आप गोलगप्पे लेके आओ। तो पापा कहते चलो ठीक है लेके आता हूँ। और मैं दिखा देती हूँ आपको व्हाट आर शी डूइंग। शी कौन? नायरा। गाइस मैं दिखा देती हूँ ये क्या कर रही है। गोलगप्पे का वेट हो रहा है मैडम जी कि गोलगप्पे तो आ चुके हैं, लेकिन मम्मा अभी उसे प्लेट्स में डाल के देंगी, तभी तो हम खाएंगे, उसे खाएंगे। और आज हम गए थे गाइस किटी पार्टी में, वहाँ हमें बहुत मज़ा आया, मज़ा। और गली भी टूट गई हमारी। हाँ गाइस मैं वो सुबह आपको व्यू दिखाऊंगी, ठीक है। एंड नायरा की ड्रेस देखो, न्यू ड्रेस। आप सीधे, हाँ इसे ये मिड्डी कहती है। आप सीधे इसने ये चद्दर ठीक करी है, देखना जरा, पूरी चद्दर वैसी की वैसी है। ये ठीक करी है तूने चद्दर, बताइए जरा। ठीक करी है इसने, जरा कमेंट में बताना जरूर। इसने ये चद्दर ठीक करी है, मैंने आपको दिखा दी है चद्दर, तो इसने ये चद्दर ठीक करी है कोई नहीं ना, कहीं से भी नहीं लग रही ना। ये वापस मम्मा पापा लेट हुए थे इस पे, तो हाँ सो गाइस कल है मम्मा पापा की मैरिज एनिवर्सरी। सो मैं कल के लिए तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ गाइस, फुली डुली एक्साइटेड गाइस। वाओ बहुत मजा आएगा गाइस। कल तो पापा आ चुके हैं गाइस यहाँ पे, और कल मम्मा पापा की, जैसे मैंने आप लोगों को अभी बताया, एनिवर्सरी है। सो कल तो हम बहुत मजे करेंगे गाइस। दीदी पागल है यार, दीदी कह रही है। कौन पागल है, कौन पागल है भाई। सो गाइस हमारे गोलगप्पे आ चुके हैं, ये देखो जैसा कि मैंने बताया। मैं गोलगप्पे खा चुकी हूँ, अब मैं गोलगप्पे का पानी पी रही हूँ। मजा आ रहा है गाइस, मेरे को लास्ट में गोलगप्पे का पानी बहुत अच्छा लगता है। मैं गोलगप्पे खा चुकी हूँ, बहुत मजा आया, और इस पानी में मिर्ची भी बहुत है। ये देखो फिनिश हो चुका है एटलीस्ट। अब मैं कटोरी रखने जाऊँ या नायरा को ही भेज देती, नायरा करेगी। नायरा मैडम जी कटोरी रखो मेरी। भाई गाइस ये कह रही है कि आप रख के आओ, तो मैं रख के आऊंगी अब कटोरी। चलो गाइस अब मैं रख रही हूँ कटोरी, फटाफट हटना पापा। चलो हम चलते हैं फटाफट से अंदर। एंड अब 12 बजे के बाद मम्मा पापा की मैरिज एनिवर्सरी शुरू गाइस। आई एम वेरी एक्साइटेड एंड बहुत मजा आएगा। मैं गिफ्ट क्या देने वाली हूँ इस बार, लेट्स सी मैं क्या देती हूँ मम्मा पापा को गिफ्ट। जैसे कि नारियल की स्ट्रॉ गिर गई, अभी वो अंदर आएगी तो मुझे डांटेगी, आपने भी स्ट्रॉ क्यों गिराई। अभी वो यहाँ पे नहीं है, आप देख सकते हो, यहाँ पे भी नहीं है, देख लिया आपने। एंड मैं बोल रही थी गाइस, इसका मूड ऑफ हो चुका है गाइस, क्योंकि हमने ना, मम्मा ने इसे डांटा। वो एमजी आज मतलब मेरे साथ चोरी हुई है एक। यार मुझे तो बहुत मिर्ची लग रही है गाइस ये पानी पी के, और लेकिन बहुत मजा भी आता है यार ये वाला पानी पी के, मजा आ गया। आप लोग के मुंह में पानी आया तो प्लीज आप भी अपने मम्मी पापा को बोलो कि हमें गोलगप्पे खिलाओ भाई। What are you playing? Baby, what are you playing? I said. She is playing puppet. Oh my God. मुझे मारने लगी थी ये गाइस, ये इंसान मुझे मारने लगी थी। क्यों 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 मुझे क्यों मार रहे थे आप मैम? आई एम
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। गाइस ये मुझसे बात बिल्कुल नहीं करना चाहती है। क्यों नहीं बात करना चाहते? अच्छा, सॉरी बोलूं आपको? गाइस इसकी हरकतें पागल वाली होती है, एकदम एकदम पागल वाली होती है गाइस इसकी हरकतें। एंड हम इसे छोड़ते हुए चलते हैं आगे, और मैं दिखाती हूँ आप लोगों को अपना मांग टिक्का। चल दिखाती हूँ अपना मांग टिक्का, चलो गाइस। ये कितना सामान फैला हुआ है गाइस यहाँ पे, ये सब नायरा फैलाती है गाइस। एंड आप ये देख सकते हैं हमने ये DIY खुद बनाया था। हमने इसका व्लॉग नहीं डाला, मैं भूल गई बना के, फिर याद आया। हमने पहले तो गाइस ये ऐसा खाली बोर्ड लिया, ऐसा ऐसा खाली बोर्ड लिया हमने पहले, एंड फिर हमने ग्लिटर शीट ली, इसको पेस्ट कर दिया, एंड ये हमारी बन गई ट्रे। ये सतमोला गाइस खाइए आपने कभी? सतमोला नहीं होती, चट्टमोला होती है। चट्टमोला खाइए। एलिफेंट की पोटी दिखाना जरा। ये देखो गाइस जी, अब कोई भी नहीं खाना चाहेगा इससे। एंड दिस इज माय पर्स, इसने गिरा फिरा के रखा हुआ है गाइस। ये बहुत गंदी बच्ची हो रही है अब। हाँ बेवकूफ हूँ मैं। गंदी बच्ची नहीं कह रही है, खुद को ही कह रही है बेवकूफ मैं। ये मेरा ये सब मम्मा से मेटी है मेरा सामान। और मेरा मांग टिक्का कहाँ है? There is my mang. Here is my mang tikka. Wow, looking so beauty. गाइस मेरे पास भी है ये तो। अच्छा जी, ये कह रही है कि ये मेरा है, मेरा है। अभी आप लोगों ने भी देखा है, आप कमेंट करके बताना गाइस कि ये झूठ कह रही है ना, ये मेरा है, अभी मैंने रखा था। चलो एक बार नायरा पे ट्राई करवाते हैं ये मांग टिक्का। चलो ऐसे करो यार, ये सीधा क्यों नहीं हो रहा? अब कह रही है मुझे नहीं लगवाना, गुस्से से कह रही है। अपनी शक्ल दिखाना चाहोगे आप फ्रेंड्स को या गाइस को? जो गाइस मैं आपको गाइस गाइस बोलती हूँ ना, वो इसने ही मेरे को चूज करवाया था कि हम फ्रेंड्स नहीं बोलेंगे, हम गाइस बोलेंगे, क्योंकि वो हमारे गाय है, गाय है मेरे गाय। सो गाइस मैं मजाक करती हूँ बहुत ज़्यादा, एंड आप मेरी बातों का बिल्कुल बुरा मत मानिएगा। एंड हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करते रहिएगा, एंड बेल आइकन ऑन जरूर कर दीजिएगा। और अब बस रात की देर है, 12 बजे, हम मम्मा को बोले हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी मॉम एंड डैड, ऐसे बोले। ठीक है गाइस, आपका क्या प्लान हो रहा है रात को? क्या प्लान हो रहा है भाई? थोड़ा प्लान गाइस। अब लेट चुकी है मैडम, और मैं इसके ऊपर चढ़ गई थी गलती से। दिस इज बाय माय मिस्टेक गाइस, सॉरी। एंड आप क्या कर रही हैं? जूम करूँ, जूम। इसे गाने पे बहुत हंसी आती है गाइस। वो मैं गाना गाने वाली हूँ, उससे पहले हंस दी, लो उससे पहले हंस गई है। मेरी जा हाँ गाइस, अब हम अपना व्लॉग यहीं पे एंड करते हुए टाटा बाय बाय, टाटा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, कल के व्लॉग में।